पाकिस्तान की फिजाई ताकत का आलमी एतराफ। पाक फिजाइया ने बरतानिया में होने वाले दुनिया के सबसे बड़े एयर शो राइड 2025 में 2 बैनुल-अक़वामी अवार्ड अपने नाम कर लिए। पहला एजाज JF-17 थंडर ब्लॉक 3 को दिया गया, जिसने बगैर किसी रुकावट के पाकिस्तान से बरतानिया तक प्रवास की। इसी मुनफरिद कारकर्दगी और शानदार डिजाइन पर स्पिरिट ऑफ द मेट ट्रॉफी दी गई। दूसरा एजाज पाक फिजाइया के C-130 हरकुलस तैयारे ने हासिल किया, जिसे अपनी खसूसी पेंटिंग, अंदरूनी डिजाइन और मुतासिर गुन पेशकश की बदौलत दुनिया भर के माहिरीन ने सराहा। इस आलमी इवेंट में 25 से जायद ममालिक के 250 से ज्यादा तैयारे शरीक हुए, लेकिन पाकिस्तान के तैयारे मरकज़े निगाह बने रहे। हजारों शायकीन ने खड़े होकर पाक फिजाइया की महारत को दाद दी।